वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल माई डियर चिल्ड्रंस, जय हिंद टू ऑल. फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू वेलकम यू ऑल इन TMI's Homebase Education. चिल्ड्रंस, टूडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट अवर न्यू चैप्टर, चैप्टर नंबर 4, वेजिटेबल्स वी मस्ट ईट. बिफोर स्टार्टिंग द चैप्टर आई विल शो यू समथिंग दैट यू लाइक वेरी मच. स्टोरी सबको अच्छी लगती है ना, तो चलो हम आज स्टोरी देखते हैं. This is a snake which is reading something and it is going to its teacher. वो अपने टीचर के पास जाता है. देखो. Snake, how are you feeling now? I am fine, professor. I am so happy to be back in school. I hated being sick and lying in bed all the time with nothing to do. With you? Yes, Professor. I have to eat them with my lunch. Make sure you take your medicines then. Professor, I don't know. I have vegetables for lunch and I hate them and don't want to eat them. Well, Snake, you just have to eat your veggies. But why, Professor? Why can't I just eat meat and chocolates and ice creams? Things that I like. Why do I have to eat vegetables? Vegetables contain vitamins, which are good for you. Your body also gets important nutrients from vegetables. These nutrients and vitamins give you strength so that you do not fall sick. What about chicken? Chicken is also good, but you need to eat vegetables every day if you do not want to miss school again. No, I hate being at home. It is so boring with nothing to do. Professor, I will definitely eat my vegetables and have my medicines. I do not want to lie in bed for a week again. That's my boy. सो चिल्ड्रंस, आपको स्टोरी अच्छी लगी राइट? और उसमें से हमें कुछ सीखने को भी मिला कि स्नेक है वो जब सिक हो गया था और वो ठीक होके जब वापस आया था, डॉक्टर ने उससे क्या बोला था कि आपको वेजिटेबल्स खाने हैं और वो लंच में भी वेजिटेबल्स लाया था. अपने टीचर को पूछ रहा था कि वेजिटेबल्स हमें क्यों खाने चाहिए, तो उसके टीचर ने बोला वी शुड ईट द वेजिटेबल्स फॉर आवर हेल्थीनेस. हमें हमारी हेल्थीनेस के लिए वेजिटेबल्स खाने चाहिए. सो चिल्ड्रंस, वेजिटेबल्स आर वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ अवर डाइट. वो हमारी खाने का वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट है. दे कंटेन्स ऑल द इसेंशियल्स न्यूट्रिशंस टू कीप अवर बॉडी हेल्दी एंड फिट. वो हमारी बॉडी को हेल्दी एंड फिट रखता है. दे हेल्प अस टू फाइट विथ डिसीज. यू नो दैट नाउ ऑनवर्ड्स न्यू डिसीज आर देयर एंड वॉट इज द रीजन ऑफ इट. कि हम प्रॉपर वेजिटेबल्स नहीं खाते, हम हमारी डाइट का प्रॉपरली ध्यान नहीं रखते. सो चिल्ड्रंस, वी शुड ईट वेजिटेबल्स प्रॉपरली. ऐसे नहीं कि हमें ये नहीं अच्छा लगता, वो नहीं अच्छा लगता है, राइट? हर एक वेजिटेबल्स जो आपकी मम्मा आपके लिए बनाते हैं वो आपको खाना चाहिए. पहले जितना आपको अच्छा लगे उतना खाना चाहिए, बट एटलीस्ट यू शुड ट्राई, ताकि आपको जो उसमें से विटामिन्स न्यूट्रिशंस मिलने चाहिए वो आपकी बॉडी को मिले और आप हेल्दी रहो. हेल्दी रहना है ना सबको. सो चिल्ड्रंस, टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट अवर न्यू चैप्टर, चैप्टर नंबर 4, वेजिटेबल्स वी मस्ट ईट. In this chapter, we have to read the description of vegetables and we have to write the names of that vegetables using the help box. You can see the help box over there. Children, just open the chapter number 4, page number 9 in your GK book so that you can read the information and you can understand what I said. Okay? So, I'm reading the first one. Eat. Help in weight loss, improves the digestion and increase the immunity
टू फाइट द डिसीज. What is it, childrens? And I think all childrens like this veggie. What is the name of it? This is the lettuce finger. Yes, it will be very useful for weight loss and improve the digestion. हमारी digestion system को और immunity को बढ़ाने के लिए, disease से fight करने के लिए वो हमें बहुत helpful होता है, right? Next, it help in weight loss, better digestion, prevent several diseases and high blood pressure. जहाँ पे high blood pressure होता है उसको ये vegetable खाना चाहिए, okay? And this vegetable name is bottle gourd. Number 3, it is good for eyes, brain and heart. It help to prevent the disease. हम मोबाइल्स देखते रहते हैं, टीवी देखते रहते हैं तो हमारी आइज है वो ख़राब हो जाती है ना, तो उसकी हेल्थ के लिए, आइज को ठीक रखने के लिए वी हैव टू ईट. वी हैव, अगर हमें पढ़ना है बहुत कुछ याद रखना है, राइट, तो हमारे ब्रेन के लिए भी हमें ये वेजिटेबल्स खाना है. और व्हाट इज़ द नेम ऑफ इट? इट्स नेम इज स्पिनच. नंबर 4, इट कंट्रोल्स द ब्लड प्रेशर, डायबिटीज एंड इज गुड फॉर द ब्रेन. ये जो वेजिटेबल्स है वो भी ब्रेन के लिए बहुत अच्छा है. जनरली आप लोग उसको इग्नोर करते हो बट अब से आप खाना चालू कर देना बिकॉज इट इज़ वेरी यूजफुल फॉर द ब्रेन, ओके. एंड जो वहाँ पे जिसको ब्लड प्रेशर या डायबिटीज की भी प्रॉब्लम है उसको भी आप एडवाइस करोगे कि ये वेजिटेबल्स खाए, ओके. सो व्हाट इज़ द नेम ऑफ इट? ब्रिंजल. नंबर 5, इट कीप्स द बोन्स हेल्दी, प्रिवेंट कॉन्स्टिपेशन एंड कंट्रोल्स ब्लड प्रेशर. ये जो वेजिटेबल है वो बोन्स को हेल्दी रखता है और ये भी ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है. सो इट्स नेम इज ब्रोकली. नंबर 6, इट कीप्स द स्किन हेल्दी. अगर आपको अपनी स्किन हेल्दी रखना है एंड आपके हेयर ग्रोथ को कम करना है, इट ऑल्सो मेक्स द हेयर स्मूथ एंड शाइनी. आपके हेयर और स्किन के लिए अगर कोई वेजिटेबल्स यूजफुल है तो ये वेजिटेबल है. सो इट्स नेम इज कैबेज, राइट. आप जनरली आपकी मम्मा आप पर चिल्लाती होगी कि ये वेजिटेबल्स खाओ, ये वेजिटेबल्स खाओ, इससे ये फ़ायदा होता है, वो फ़ायदा होता है, बट आप उसको इग्नोर करते हो. नाउ चिल्ड्रंस, आपने देखा कि हर एक वेजिटेबल्स का अलग अलग इम्पोर्टेंस है, राइट. सो यू हैव टू ईट ईच एंड एवरी वेजिटेबल्स फॉर योर बॉडी फिटनेस. नो द फैक्ट ऑफ दिस चैप्टर, ओकरा इस अनदर नेम ऑफ लेडीज फिंगर विच इज़ ऑल्सो नॉन एज अ भिंडी इन हिंदी. लेडीज फिंगर को हिंदी में क्या बोला जाता है? भिंडी. और उसका एक नाम है ओकरा. वॉट इज द रियल लाइफ? हमें इस चैप्टर से क्या सीखना है? ईट वेजिटेबल्स एज अ पार्ट ऑफ हेल्दी डाइट. हमें वेजिटेबल्स को हेल्दी डाइट हमारी डेली लाइफ में उसको यूज़ करना है. प्रिवेंट डिसीज एंड रिमेन एक्टिव एंड फिट. डिसीज को दूर रखने के लिए और एक्टिव एंड फिट रहने के लिए हमें वेजिटेबल्स को हर रोज खाना चाहिए, ओके. नाउ लेट्स सी द क्विज टाइम ऑफ दिस चैप्टर चिल्ड्रंस. सो इन दिस टू क्वेश्चंस आर देयर एंड डिफरेंट ऑप्शन ऑफ द चैप्टर्स आर गिवन देयर. विच ऑफ द फॉलोइंग हेल्प्स टू मेंटेन हेल्दी स्किन? हेल्दी स्किन के लिए इसमें से क्या हमें खाना चाहिए? लेडीज फिंगर, पीस, टोमेटो या ऑल ऑफ दिस? सो राइट आंसर इज ऑल ऑफ दिस. नंबर 2, विच ऑफ दिस लोअर्स कोलेस्ट्रॉल लेवल एंड इज नेसेसरी फॉर हेल्दी हार्ट? हार्ट के लिए कौन अच्छा होता है एंड ब्लड कोलेस्ट्रॉल को कौन कम करता है? सो ऑप्शंस है पोटैटो, पीस, टोमेटो एंड जिंजर. सो चिल्ड्रंस राइट आंसर है पोटैटो. आप सबका फेवरेट है ना पोटैटो, तो सबको अच्छा लगता है, मुझे भी अच्छा लगता है. सो उसका भी एक यूज़ है बट पोटैटो के साथ साथ आपको सारी सब्जी खानी है, ओके. सारे वेजिटेबल्स ईट करने हैं आज से.
सो चिल्ड्रन, दिस इज अवर चैप्टर नंबर 4, वेजिटेबल वी मस्ट ईट. इफ यू हैव एनी काइंड ऑफ क्वेश्चंस रिगार्डिंग दिस चैप्टर यू कैन आस्क मी, बट कंप्लीट दिस चैप्टर विद वेरी ब्यूटिफुल हैंड राइटिंग एंड सेंड मी इन द सेम कमेंट बॉक्स. ओके, थैंक यू, हैव अ नाइस डे.